माहौल है ना इस तरह का कि अगर किसी के हाथे कोई चढ़ जाए ना जी कि ये मेरे बारे में बातें करता है तो वो निन्यानवे को छोड़ के ना वो उसी एक के ऊपर फोकस रखेगा वो निन्यानवे को नहीं देखेगा कि यार निन्यानवे मुझसे मोहब्बत भी करते हैं तो एक के ऊपर टाइम क्यों ज़ाया कर रहा है तो निन्यानवे मोहब्बत करने वालों के चेहरे को देख तो मोहब्बत है जी ये हारून और रशीद बादशाह ना मस्जिद में पहुँच गए जुमा पढ़ाने के लिए अब आप ये ना सोचें कि सारी बातें आपके लिए कुछ हमारे लिए भी हैं ठीक है ना जी या यूह लजीना आमनो लीमा तकोलो ना माला तफ़ाल क़ुरान मजिद फरमाता है तब तक कोई बात दूसरों को ना कहो जब तक ख़ुद उस पर अमल ना कर लो तो सबसे पहले अमल हमारा बनता है फिर हम आपको बता सकते हैं तो बादशाह था ना हारून और रशीद मस्जिद में जा पहुंचा तो मौलवी साहब ने देखा कि बादशाह जहाँ चढ़ गया तो मौलवी साहब ने हजरत मस्जिद भरी हुई है बादशाह का ज़माना है मस्जिदें इक्का दिक्कत ही होती थी मस्जिदें भरी हुई हैं मौलवी साहब ने सारा मजमा छोड़ दिया वो बादशाह को पकड़ लिया जो दिल में आई जो ज़ुबान में आई जो जहन में आई सारी की सारी सुना उठा ऐसे वैसे आपने ये किया वो किया मतलब बातों बातों में सुनाते रहे तो जब जुम्मा ख़त्म हुआ लोग सलाम करके चले गए तो बादशाह आए और मौलवी साहब को कहने लगा मौलवी साहब आज कमाल कर छड़ी तुसे अ सारा गुस्सा ही मेरे ते कर छड़े तुसे तो वो मौलवी साहब जो थे वो जो इमाम साहब थे वो कहने लगे आपकी हरकतें ही ऐसी क्या बड़ी शिकायतें सुनता हूँ आपकी क्या करता मैं आपकी बातें इस तरह की है तो वो जो हारून और रशीद बादशाह थे ना वो कहने लगे हज़रत अगर एक बात करूँ तो बुरा तो नहीं मानेंगे मौलवी साहब कहने लगे जहाँ मैंने हज़ार सुना दिया एक तू भी सुना दे तो वो बादशाह कहने लगे कि ज़रा मुझे ये बताएं कि मैं फिरौन से भी ज़्यादा बुरा हूँ वो बादशाह कहने लगे कि मैं फिरौन से भी ज़्यादा बुरा हूँ तो वो मौलवी साहब थे वो कहने लगे मैंने आपको फिरौन तो नहीं कहा आप गलत साइड पे लेके जा रहे हैं बात तो बादशाह ने कहा आपने मुझे फ़िरौन नहीं कहा तो कोई कसर भी तो नहीं ना छोड़ी हज़रत मूसलात सलाम जब फिर से मिलने जा रहे थे तो रब तला ने फरमाया था क्या मूसा फ़िरन से बात नरमी से करना अब फिरअन से बात करने के लिए रब तला मूसा को फरमा रखा है कि बात नरमी से करना प्यार और मोहब्बत से करना क्या मेरे गुनाह उससे भी ज़्यादा थे कि आपने सारा जुम्मे मेरे पे पढ़ा दिया तो हज़रत अगर किसी ने गलती कर दी वो फिरौन तो नहीं बन गया या फ़िरौन से ज़्यादा बुरे अमाल तो नहीं है जब फिरौन से नरमी से बात करने का हुक्म दिया जा रहा है तो मोमिन मोमिन का दुश्मन क्यों है हम एक दूसरे के साथ मोहब्बत क्यों नहीं कर रहे इंसान है ग़लती हो गई या माफ़ करो भाई अगर किसी की इज़्ज़त को कहीं उछाला जा रहा है हदीस मुबारक का मफहम है कि आप देखें कि सौ बंदा जो है एक बंदे की इज्जत उछाल रहे हैं आप वहाँ पर जाके उस बंदे की इज्जत का दिफा करें आप उसका उसकी साइड लें कि बोले ना भाई इसको ऐसा ना करो अगर आप उसकी इज्जत का दिफा करेंगे उसकी इज्जत को बचाएंगे तो आका करीम करी मेरे हिस्सा सलाम ने इरशाद फरमाया जहाँ तेरी इज़्ज़्ज़्ज़्त को कोई उछाल रहा होगा ना तो रब तला तेरी इज़्ज़ को महफूज फरमाएगा यार इंसान गलती हो जाती है तो गलती के ऊपर सजा देना तो नहीं ना बनती माफ़ करना भी तो बनता है आका करी मलि सलात व सलाम ने यहाँ तक फरमाया कि साहबा कराम अर्ज़ करते गए कि हमें गुमान हो गया था कि हज़ूर बालात व सलाम हमसायों का इतना हकूक बता रखेगा कहीं उनको वरासत में शामिल ना कर और हज़रत हम देखें हमारे बच्चे महंगे महंगे कपड़े पहन रहे हैं और साथ गरीबों का बच्चा है हजरा जी साल में एक कपड़ा नसीब होता है हमारे बच्चे तरह तरह के खाने खाएं बड़ी बड़ी होटलों पे जाएं और ग़रीब का बच्चा हो उसको एक वक्त का खाना भी मयसर ना आए ये कैसा दिन यार तुम ले कर फिर रहे हो बस नमाज पर ज़ोर दे देना दाढ़ी पर ज़ोर दे देना आज जकवात पे ज़ोर दे देना और साथ वालों का ख्याल न करना ये तो दिन नहीं है दिन तो हमें अखलाकिया सिखाता है दिन तो हमें भाईचारा सिखाता है एक दूसरे के साथ मोहब्बत करना सिखाता है